देखो चाइना के लोग शकरकंद यानी स्वीट पोटैटो को ड्राई करके कैसे लाखों रुपए कमाते हैं। सबसे पहले वे शकरकंद को खेतों से निकालते हैं, फिर उसके छिलके को हटाया जाता है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। साथ ही इसकी अच्छी तरह सफाई की जाती है। इसके बाद शकरकंद को बड़े बर्तनों में उबालते हैं और फिर धूप में सूखने के लिए रख देते हैं। कुछ दिनों बाद यह शकरकंद स्वीट एंड सॉफ्ट ड्राइड स्नैक में बदल जाता है, जो इतना टेस्टी होता है कि आप एक के बाद एक खाते चले जाएंगे। चीन में इसे बड़े पैमाने पर प्रोड्यूस किया जाता है और चाइना के लोग इसे बहुत चाव से